दोस्तों आ गई है आपके सामने दोस्तों रो पावर वाली सुपर बाइक Z900 2020 का रजिस्ट्रेशन रहने वाला है। ओनली फर्स्ट ओनर बाइक रहने वाली है और वहीं पर दोस्तों डेली रजिस्ट्रेशन बाइक रहने वाली है। फ्रंट फॉक प्रोटेक्टर देखने के लिए मिल जाएगा, फ्रेम स्लाइडर देखने के लिए मिल जाएगा, टैंक पैड देखने के लिए मिल जाएगा और वहीं पर लियो विंस के लाउड एग्जॉस्ट देखने के लिए मिल जाएगी। आना पड़ेगा आप लोगों को टॉर्क अनलिमिटेड इंटरपुर न्यू दिल्ली में और नीचे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके पूरी डिटेल ले सकते हैं। बात करते हैं इसके प्राइस की, तो ये बाइक मिल जाएगी आप लोगों को मात्र 7,90,000 रुपए ओनली।